उसके विधायक आ रहे हैं और आप भारतीय जनता कोडीन कफ सिरप के मामले में सरकार बहुत गंभीरतापूर्वक कार्रवाई कर रही है। जो भी इस मामले में दोषी अपराधी होंगे वो बख्शे नहीं जाएंगे। लेकिन आज मुझे एक फोटो प्राप्त हुई है जिसमें ये एक आलोक सिपाही है और एक ये डब्बू यादव है और ये श्री अखिलेश यादव है। बाकी सारे चेहरे आप पहचानते हैं। तो आलोक सिपाही बना सपाही, ये तो स्पष्ट चित्र दिखाई दे रहा है। तो समाजवादी पार्टी को इस पर जवाब देना चाहिए। समाजवादी पार्टी स्वयं सभी प्रकार के माफियाओं के संग खड़ी रहती है। माफियाओं से रिश्ता टूट जाएगा तो सपा खत्म हो जाएगी और इसलिए समाजवादी पार्टी इस प्रकार के जो आरोप लगाने का काम कर रही है उसके आरोप में दम नहीं, वो स्वयं फंसती हुई नजर आ रही है। इसकी जांच चल रही है। जांच में जो भी दोषी होंगे बख्शे नहीं जाएंगे। हमारी सरकार शुचिता प्रदान करने वाली सरकार है, कानून के शासन को आगे बढ़ाने वाली सरकार है और जो अपराधी हैं उनके खिलाफ कार्रवाई करने वाली सरकार है।